अस्सलामुअलैकुम माय ब्यूटीफुल फैमिली। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे और मज़ीद ठीक रह सकें, इसलिए मैं लाई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी। जी हाँ, जिन लोगों को सर्दियों में या फिर मौसम की तब्दीली की वजह से फ़्लू हो जाता है, खांसी हो जाती है, चाहे वो खांसी खुश्क है या बलगम वाली है, खांसी के साथ साथ अगर आपको चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है तो आज से आपकी टेंशन ख़त्म। जी हाँ, क्योंकि आज आपकी बहन लाई है बहुत ही ज़बरदस्त और पावरफुल रेमेडी। जी हाँ, 100% शर्तिया इलाज है। बच्चे बूढ़े सब लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, बट मेक श्योर कि जब भी आप लोग इस रेमेडी को बनाएं उसी टाइम आप इसको ले लें, क्योंकि ज़्यादा देर जब आप इसको रखेंगे तो वो थोड़ी सी स्टिकी हो जाएगी, तो लेने में थोड़ा सा मसला होता है। चलें जी, चलते हैं रेमेडी की तरफ। इस रेमेडी के लिए हमें सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट्स चाहिए। पहला हमें जो इंग्रेडिएंट चाहिए वो है लौंग। 4 लौंग हमें चाहिए, ठीक है। ये लौंग जो है वो बड़े साइज़ के अगर है तो 3 ले लें, अगर छोटे साइज़ के हैं तो 4 ले लें। उसके बाद हमें चाहिए ग्रीन इलायची। ग्रीन इलायची अगर आपके पास बड़ी है थोड़ी, वो आप 2 ले सकते हैं, और अगर छोटी है तो आप 3 ले लें, ठीक है। उसके बाद तीसरा इंग्रेडिएंट जो हमें चाहिए वो है हनी। जी हाँ, अगर आपके पास ऑर्गेनिक हनी है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ऑर्गेनिक हनी नहीं है तो घर में जो भी हनी है आप वो यूज़ कर लें, कोई मसला नहीं है। ये 3 इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए अपने रेमेडी के लिए। ये तीनों इंग्रेडिएंट्स आपको अपने किचन से मिल जाएंगे। चलें जी, चलते हैं रेमेडी की तरफ। तो सबसे पहले आप एक स्पून लेंगे, स्पून के अंदर आप डालेंगे 4 लौंग, या अगर आपके पास छोटे हैं तो आप 5 ले लें, अगर आपके पास बड़ी वाली लौंग है तो आप 4 लेंगे। यहाँ मेरे पास छोटी वाली लौंग थी तो मैंने यहाँ पे 5 लिए हैं। 5 लौंग लेने के बाद अब जो दूसरा इंग्रेडिएंट आप लेंगे वो है इलायची। अगर आपके पास इलायची थोड़ी बड़ी है तो आप 2 ले लें, अगर छोटी है तो आप 3 ले लें। यहाँ मेरे पास छोटी इलायची है इसलिए यहाँ पर मैं 3 इलायची ले रही हूँ। तीनों इलायची जो है ना वो आप चम्मच के अंदर ऐड करेंगे। चले जी, अब चलते हैं सेकंड स्टेप में। तो सेकंड स्टेप में आप लौंग और इलायची दोनों को इतना जलाएंगे कि वो कोयला बन जाए, ठीक है। आपने इसको बिल्कुल ब्लैक पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करना है, इसलिए पहले इसको जलाएंगे अच्छी तरह से। जैसे ही आप स्पून आग के अंदर रखेंगे ये फ़ौरन से ब्लैक होने लग जाएंगे। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है। जी हाँ, यह हमारे दादी नानी के ज़माने की रेमेडी है। पुराने वक्तों में लोग अपना ट्रीटमेंट होम रेमेडीज़ से ही किया करते थे। लौंग आपके कफ़ के लिए बहुत अच्छा है, ये आपको इंस्टेंट रिलीफ देता है, क्योंकि लौंग के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। चलें जी, हमने इसको कोयला में चेंज कर लिया है, आप देख सकते हैं। चलें जी, अब चलते हैं थर्ड स्टेप की तरफ। जी हाँ, थर्ड स्टेप में हम लेंगे एक बाउल, उसके अंदर हम ये लौंग एंड इलायची डाल देंगे और उसी स्पून की हेल्प से हम इसका पाउडर बना लेंगे। क्योंकि ये कोयला बन चुके हैं तो ये इजीली पाउडर फॉर्म में चेंज हो जाएंगे। जल्दी से इसको पाउडर फॉर्म में चेंज कर लेते हैं। चलें जी, चलते हैं अब लास्ट स्टेप की तरफ। तो लास्ट स्टेप में आप हाफ़ टेबल स्पून हनी लेंगे। जी हाँ, आप हनी इतना ही लेंगे जितना मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे आपने 5 छोटे लौंग लिए थे, 3 छोटी इलायची ली थी, और उस हिसाब से ही आप यहाँ पे हाफ़ टेबल स्पून हनी ऐड करेंगे। हाफ़ टेबल स्पून हनी ऐड करने के बाद आप तीनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चलें जी, हमारी रेमेडी हो चुकी है तैयार। आप इसको किसी भी टाइम ले सकते हैं, खाने से पहले, खाने के बाद, सुबह हो या शाम, किसी भी टाइम आप इसको ले सकते हैं। जब भी आपको ज़्यादा मसला हो, खांसी जब भी आपको तंग करे, आप उसी टाइम ये ले लें। बट मेक श्योर कि आप इसको ज़्यादा देर तक बना के ना रखें, उसी टाइम इसको ले लें। जब आप ज़्यादा देर इसको बना के रखेंगे तो वो थोड़ी सी स्टिकी हो जाएगी। आई होप कि आज की वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल रहेगी। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इस तरह की आने वाली नई वीडियोस आपको मिल सकें। चलें जी, मिलते हैं एक नई और बहुत अच्छी रेमेडी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।